हेलो फ्रेंड्स, मेरे सिंपल फूड चैनल में आपको स्वागत है। आज हम सिंपल फूड्स में देखेंगे एक घरेलू नुस्खा सर्दी खांसी के लिए। ये बनाना बहुत आसान है, सिर्फ 2 चीज़ों से ही बना सकते हैं घर में। कुछ भी इसका साइड इफ़ेक्ट्स नहीं रहेगा और बच्चों के लिए बड़ों के लिए भी कैसा बनाते हैं अलग अलग तरीके में मैं दिखाऊंगी। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी मुझे कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। खांसी के लिए घरेलू नुस्खा बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। यहाँ पर मैं शहद ले ली हूँ। शहद कोई भी कंपनी की ले सकते हैं, शहद अच्छी रहना है। और अदरक को फ्रेश ले लीजिए, ताज़ी अदरक को, इससे ही इसका असर अच्छा लगेगा। अब प्रोसेस देखेंगे। इसके लिए फर्स्ट अदरक को अच्छा सा क्लीन कर लेंगे पानी में डाल के 1 से 2 बार। अदरक में थोड़ी मिट्टी ज़्यादा रहेगी इसलिए अच्छा सा क्लीन कर लीजिए। क्लीन करने के बाद ये अदरक का अब छिलका निकाल देंगे। चम्मच से, ग्रेटर से या चाकू से निकाल लीजिए छिलके को, अच्छा सा पूरा छिलका निकाल देंगे। इसी तरह पूरा छिलका निकालने के बाद दोबारा से फिर पानी में 1 से 2 बार अच्छा सा धो लेंगे। फर्स्ट हम ये अदरक को ग्रेट कर लेंगे। बच्चों को बना रही हूँ तो ये छोटे वाले हिस्से के साइड से हम ग्रेट कर लेंगे अदरक को। थोड़ी सी 1 आधी अदरक कर दूंगी मैं। देखो इसी तरह मैं ग्रेट कर दी हूँ। तो थोड़ी सी बना के दिखा रही हूँ आपको, बस फ्रेश बना ले लीजिए। अब एक छोटा सा बाउल लेके इसमें जूस निकाल देंगे अदरक से, इसी तरह निचोड़ के, नहीं तो एक साफ सुथरा कपड़ा लेके ये ग्रेट किया हुआ अदरक डाल के उससे जूस निकाल सकते हैं। ये करीबन 1 चम्मच जूस रहेगा अदरक का। देखो अब इसमें ऐड कर देंगे शहद। 1 चम्मच अदरक का जूस होगा तो 1 चम्मच हम शहद मिला लेंगे, 1 से 1.5 चम्मच जितना। डालने के बाद अच्छा सा मिक्स कर देंगे। देखो ये अच्छा सा मिक्स हो जाने के बाद इसी तरह हो जाएगा, सिरप जैसा बन जाएगा ये। अब ये सिरप को 5 साल के बाद बच्चों को 1 चम्मच जितना रोज में 3 बार दे सकते हैं। ये देने के बाद एक 15 से 20 मिनट तक बिल्कुल पानी नहीं दीजिए। ऐसा करने से इसका असर अच्छा रहेगा। पानी 15-20 मिनट के बाद दे दीजिए। बहुत ही आसान है बनाना, इससे बिल्कुल साइड इफ़ेक्ट्स नहीं रहेंगे। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये ग्रेट करने के बाद, जूस निकालने के बाद बची हुई अदरक को आप चाय में यूज़ कर सकते हैं। अब बड़ों के लिए देखेंगे। अब अदरक को ये मोटा वाला साइड से ग्रेट कर लेंगे। देखो मैं ग्रेट कर दी हूँ ये अदरक को। अब एक छोटा सा बाउल में निकाल देंगे ग्रेट किया हुआ अदरक को। रोज रोज फ्रेश बना के दीजिए। स्टॉक रखने से, फ्रेश बनाने से इसका असर अच्छा सा लगेगा। अब इसमें ऐड कर देंगे शहद। 1 टीस्पून जितना ग्रेट किया हुआ अदरक होगा तो 1 से 1.5 टीस्पून शहद को ऐड कर लेंगे। ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब मिक्स करते रहेंगे तो थोड़ा पतला हो जाएगा। अब देख सकते हैं, देखो इसी तरह थोड़ा सा पतला हो जाएगा। ये अदरक से थोड़ा सा पानी निकलेगा और शहद में इसी तरह मिक्स करने के बाद इसी तरह बन जाएगा। बड़ों के लिए भी रेडी हो गया है ये खांसी का नुस्खा। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। 1 चम्मच से 1.5 चम्मच जितना बड़ों को दे देंगे रोज में 3 बार। ये लेने के बाद 15 से 20 मिनट तक पानी नहीं पिएंगे तो अच्छा बेहतर रिजल्ट रहेगा। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये बच्चों के लिए सिरप और बड़ों के लिए ये रेसिपी में बिल्कुल साइड इफ़ेक्ट्स नहीं रहेंगे। आप आसानी से बना सकते हैं।
खांसी लगने से फर्स्ट हम दवाई यूज़ करने से पहले घर के नुस्खे ट्राई करेंगे तो बेहतर है, इससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं रहेंगे। कैसी लगी फ्रेंड्स फिर आज की ये वीडियो? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।